खास गोटे रोग नुह खास हूँ गोटे सिम्पटम आपड़ देखिए जिते बड़े आप किसी खाऊँ तंट्रे लगिगला खासिले से गुड़ा बाहर जाने कौन खास आमर एयरवे को प्रोटेक्ट करने चेष्टा करें आमर एयरवेटा हूँ आमर निश्वास नेबार रास्ता निश्वास नेबार रास्ता सब खोला रहा दरकार तो जिते बड़े से जगह को किसी ऑब्स्ट्रक्शन करोचे किंबा किसी इरिटेशन करोचे आमर बॉडी गोटे आमर प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स तैयारी करुचे जार सेंटर आमर ब्रेन रे अच्छी आमर कफ सेंटर ब्रेन रे अच्छी सी आमर इंडिकेशन दूसरी जे खासिया दरकार ताकि आमर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट क्लीयर रहिबो हमको निश्वास नेबार सुविधा हम कफटा आमर गोटे फ्रेंड हिसाब से आप भावतु यहाँ किसी गोटे डिजीज नुह छुआ मानकर जेनराली सिक्रेशंस टिके अधिका थाए कहीं से खाद्य मेनली लिक्विड थाए इनिशियली तापर धीरे धीरे सेमी सॉलिड हुए तो खाद्य गुड़ाक कौन तंट्रे टिके लागिबार चांसेस अच्छे तो जेनराली छुआ मैंने खासती खासवाटा आमको केबे भी बंद करवा दरकार नुह खासटा को आम रोग हिसाब से कनसीडर करवा ठीक नुह आम सब चेष्टा करवा छुआ मानू जमी बेसी ट्रिटमेंट दरकार पड़ोनी तो से आम भी मदर मानू प्रोत्साहन दो जे से माने होम रेमेडीज व्यवहार करूँ जमीदी कि आम तुलसी महू ये सब व्यवहार करने कहूँ आप देखिए एगुड़ाक छुआ मानकर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को डिमोलसेंट हिसाब से यूज करा जाए डिमोलसेंट माने आपणकर तंटी को टिके सुदनिंग करेबो तो डेफिनेटली मदर माने से माने बहुत कंसर्न थांती छुआ मानकर ठंडा खास हेले कहीं आप देखिए छुआ मैंने टिके ठंडा खास है माने पेली हेबा स्टार्ट करे माने धईसई हेबे निश्वास नेबार कष्ट हम तो निमोनिया हेबार बहुत चांसेस अच्छे से माने कंसर्न थांती आ होम रेमेडीज आपण को स्पेशली आम ओडिया फैमिली रे बहुत चले जमी कि तुलसी महू कहली अदा आपण ये भी दियंती गोलमरीच गुंड भी दियंती ता द्वारा आमको बहुत रिलीफ नहेले भी किसी समय पर्यंत आमर थ्रोट को सुदनिंग इफेक्ट मिल पारे जोटा को आम डेमोलसेंट हिसाब से व्यवहार करूँ छुआ मानू को एक्चुअली कफ सप्रेसेंट आम कंट्रा इंडिकेट करूँ कंट्रा इंडिकेशन माने बिल्कुल देबा कथा नुह तो यहाँ आमर साइंटिफिक लैंग्वेज अच्छी रिलेटिवली कंट्रा इंडिकेटेड माने जदि डॉक्टर प्रेस्क्राइब करूँ आम दे पारिबा किंतु निजे केबे भी कफ सप्रेसेंट दे पारिबानी कफ सप्रेसेंट माने खासटा को बंद करया बलिया मेडिसिन आपन देखिए जेते सब मार्केट रे कफ सिरप अच्छी मोस्ट ऑफ द कफ सिरप से गुड़ाक कफ सप्रेसेंट थाए कफ सप्रेसेंट माने आपन खासर सेंटर को पूरा बंद कर तो सेंटर आपन दी प्रकार अच्छी गोटे हूँ पेरिफेरल कफ रिसेप्टर्स आउ गोटे हूँ सेंट्रल कफ रिसेप्टर माने आम ब्रेन रे गोटे कफ रिसेप्टर अच्छी जोटा कि ब्लॉक करार चांसेस अच्छी तो जिते बड़े आपण सेंट्रल कफ रिसेप्टर दौरान से कौन हो कि छुआर गोटे इनहेरेंट कैपेबिलिटी ही बंद हो जाऊँगी खासवाई तो ता द्वारा कौन हम आमर जिते सब इन्फेक्शियस सिक्रेशन अच्छी छाती रे से गुड़ाक बाहरी पारन एबे किसी गोटे इन्फेक्शन है तो छुआर छाती रे मे बी कलेक्शन हो पारे कफ जमी पारे जोटा कि माँ मैंने कहती तो यहाँ एलर्जिक कारण रू पारे किवन बैक्टेरियल इन्फेक्शन रू पारे इवेन टीबी भी हो पारे आप देखिए बहुत टाइम रे बांती कला बेलू भी रिफ्लक्स जो भी खास लगी पारे किंबा केते जण आप देखिए स्मोकिंग कर ठिया हेले भी आमको खास लगी पारे तो एगुड़ाक रिएक्टिव कफ रे आसूची तो रिएक्टिव कफ रे आमको कफ सप्रेशन देबा कथा नुह केबे भी जेते बेले बैक्टेरिया आमर बॉडी को जाऊँगी आमर बॉडीर गोटे सिक्रेटिव मेकानिजम अच्छे डिफेन्स मेकानिजम जो थी कि गोटे बैक्टेरिया चारि पाखे गोटे स्लाइम लेयर जमा हुए ताकि से आम जिते बड़े खासुचु बैक्टेरिया बाहर जीवो इवन डेड बैक्टेरिया और रिसेंट रेस्पिरेटरी एलर्जेन से गुड़ा बाहर जीवो तो आम जो खासटा को आमको प्रोमोट करिया दरकार तो मोस्ट ऑफ द डॉक्टर्स जो मैंने प्रेस्क्राइब करते से माने दी प्रकार कॉम्बिनेशन व्यवहार करते जोटा कि ब्रोंको डायलेटर कहा जाए माने रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को खोला रखिबो आउ गोटे हूँ एक्सपेक्टोरेंट माने सेटा को बाहर करेबो तो या हेल्प करने आम मोस्ट ऑफ द टाइम म्यूकोलाइटिक व्यवहार करूँ म्यूकोलाइटिक माने कफटा को तरलेबो तो यही सब जिनस गुड़ाक आम इलेक्टिवली आम यूज कर पेसेंट को एग्जामिनेशन कर सारा कौन कंडीशन अच्छे